બેઝિક સબ્જેક્ટ ઓફ ઇન્સ્ટ્રુમેન્ટેશન એન્ડ કંટ્રોલ. આખી એક બ્રાન્ચ છે જેનું નામ છે આઈસી, અને એનો આ ફંડામેન્ટલ સબ્જેક્ટ છે. કંટ્રોલ સિસ્ટમ થિયરી ઇઝ એપ્લિકેબલ ઇન ઓલ ધી ફિલ્ડ્સ એન્ડ ધેટ્સ વાય એઝ અ ઇલેક્ટ્રિકલ એન્જિનિયર વી આર ઓલ્સો સપોઝ ટુ લર્ન ઇટ. ધીસ સબ્જેક્ટ ઇઝ અ ન્યુ સબ્જેક્ટ, આનું કોઈ બેકગ્રાઉન્ડ નથી તમારી પાસે. અત્યારે દાખલા તરીકે સર્કિટ્સ એન્ડ નેટવર્ક વી વર લર્નિંગ, ઇટ વોઝ હેવિંગ ઇન્ટ્રોડક્શન ઇન VW એન્ડ સેકન્ડ પાર્ટ ઇઝ ઇન સર્કિટ્સ એન્ડ નેટવર્ક, રાઈટ? સો આ સબ્જેક્ટ એવું નથી, પહેલાં એનું કંઈ બેકગ્રાઉન્ડ તમને આવેલું નથી, રાઈટ? તો લેટ અસ સી આ સબ્જેક્ટ છે શું, વોટ ઇઝ કંટ્રોલ સિસ્ટમ છે, રાઈટ? સો અગેન ધ ઓબ્જેક્ટિવ ઓફ ધીસ સબ્જેક્ટ કે આ સબ્જેક્ટ ભણવા પછી આટલી સ્કિલ તમારામાં આવે, યુ શુડ બી એબલ ટુ અન્ડરસ્ટેન્ડ ફંડામેન્ટલ ઓફ ફીડબેક કંટ્રોલ એન્ડ વોટ ધીસ, રાઈટ? શું છે આ બધું તમને હમણાં નહીં ખબર પડે, એટલે આપણે ડિસ્કસ પછી કરીશું. બટ ધીઝ આર ધ કોર્સ ઓબ્જેક્ટિવ, કોર્સ આઉટકમ સોરી ફોર ધીસ સબ્જેક્ટ, રાઈટ? સો આજે જે આપણે સબ્જેક્ટ ભણીએ છીએ એનો ઓબ્જેક્ટિવ શું છે? એનો ઓબ્જેક્ટિવ છે દેટ યુ વિલ બી એબલ ટુ અન્ડરસ્ટેન્ડ અબાઉટ ઇન્ડસ્ટ્રીયલ કંટ્રોલ પ્રોબ્લેમ્સ વિથ ધ હેલ્પ ઓફ ધીસ લેક્ચર, રાઈટ? હવે કંટ્રોલ શું છે નથી ખબર, તો લેટ અસ સી વોટ ઇઝ ઇટ. કંટ્રોલ, કંટ્રોલ કરવું એટલે શું? આપણે બધા બહુ કંટ્રોલ કરીએ છીએ. કિસી કો કંટ્રોલ કરના મતલબ ઉસકો અપને હિસાબ સે ચેન્જ કર, હે ના? તો વી આર ટોકિંગ અબાઉટ ધી અરેન્જમેન્ટ જિસમે જો ભી આઉટપુટ આ રહા હૈ વો હમ ચાહતે હૈ કે હમારે હિસાબ સે હો. જૈસે કે હમારે ઘર મેં ચલ રહા એસી, હમ ચાહતે હૈ કે ટેમ્પરેચર હમારે હિસાબ સે હો, ઇસલિયે હમ રિમોટ યુઝ કરતે હૈ ઓર ટિક ટિક કરકે ઉસકો ટેમ્પરેચર ચેન્જ કરતે હૈ. તો યે હો ગયા કંટ્રોલિંગ. સો કંટ્રોલિંગ ઇઝ સમથિંગ દેટ મીન્સ યુ વોન્ટ ટુ ચેન્જ વિથ રિસ્પેક્ટ ટુ યોર ચોઇસ. હમારે ઘર મેં બહુ સારી ચીજે જીસકો હમ લોગ કંટ્રોલ કરતે હૈ, જૈસે કે એક રેફ્રિજરેટર, ઉસમે હમ ટેમ્પરેચર ચેન્જ કરતે હૈ, કંટ્રોલ કરતે હૈ, હે ના? ઉસમે આપને નોબ દેખા હોગા 1 2 3 4 5, યા હાઈ મીડિયમ કૂલ જૈસે, જીસકો આપ સીઝન કે હિસાબ સે ચેન્જ કરતે હો ઓર કૂલિંગ ચેન્જ હોતા હૈ. ડુ યુ એગ્રી? હે ના? આપ ચેટ સેક્શન મેં લિખ સકતે હો વેધર યુ અન્ડરસ્ટેન્ડ ઇટ ઓર નોટ. ઓકે, ગુડ. એર કન્ડિશનર આજ ભી યુઝ કર રહે હો, બહુ સારા લોગ એસી મેં બેઠે ભી હોંગે આરામ સે, ઉસમે ભી આપ ટેમ્પરેચર કંટ્રોલ કરતે હો. હોટ વોટર ગીઝર, આપ ઉસમે ભી ટેમ્પરેચર ચેન્જ કરતે હો, ઉસમે આપ જા આપ સ્વિચ ઓન કરતે હો ઓર ફિર ભૂલ જાતે હો તો અપને આપ વો કટ ઓફ હો જાતા હૈ. દેન જો ટોયલેટ ટેન્ક હોય ઉસમે ભી પાણી જબ જબ આપ ફ્લશ કર દેતે હો અપને આપ ભર જાતા હૈ, ફુલ હો જાતા હૈ, ફિર અપને આપ વો કટ ઓફ જાતા હૈ, ઉસમે સે બહાર નહીં આતા પાણી. તો વોટર લેવલ કંટ્રોલ કરતે હો ઉસમે આપ. ઇસ્ત્રી કરતે હો, ઉસમે બહુ સારે નોબ હોતે હૈ ના, સિલ્ક એન્ડ કોટન એન્ડ વોટ નોટ, હે ના? તો આપ દેખતે હો કે કોન સા ક્લોથ હૈ, ઉસ હિસાબ સે ડાયલ ચેન્જ કરતે હો. તો દેર ઓલ્સો યુ આર કંટ્રોલિંગ ધી ટેમ્પરેચર. સો કંટ્રોલ મીન્સ કિસી ચીજ કો અપને હિસાબ સે એડજસ્ટ કરના. તો આપ હમ હર ઘર મેં બહુ સારી ચીજો કો કંટ્રોલ વૈસે ભી કરતે હી હૈ. અપને પાણી કી ટંકી હૈ, ઉસમે એક ફ્લોટ હોતા હૈ જિસમે વો ગ્રેવિટી સે નીચે લટકા હુઆ હોતા હૈ, જૈસે હી પાણી ભર જાતા હૈ ઇટ ગેટ્સ અપ એન્ડ વાલ્વ ક્લોઝ હો જાતા હૈ. જો જબ પાણી ટંકી ફુલ હો જાતી હૈ, પાણી અપને આપ બંધ હો જાતા હૈ, એસા ફ્લોટ આપને દેખા હોગા. સો દેટ ઇઝ અ વોટર લેવલ કંટ્રોલ, રાઈટ? સો લાઇકવાઇઝ દીઝ આર સમ ઓફ ધ એક્ઝામ્પલ્સ દિખાતે હૈ કે કંટ્રોલ કોઈ નઈ ચીજ નહીં હૈ, હમ ઓર આપ રોજ ઉસકો યુઝ કરતે હૈ. ટોસ્ટર, ઉસમે આપ જાનતે હો ટોસ્ટર કો કિસી કો જ્યાદા હાર્ડ ટોસ્ટ કરના હોતા હૈ, કિસી કો માઇલ્ડ ટોસ્ટ કરના હોતા હૈ, તો ઉસમે ભી બહોત સારે ઉસમે સેટિંગ હોતે હૈ, હે ના? તો ટોસ્ટર હૈ, લિફ્ટ, ઉસમે આપ લોકેશન કો કંટ્રોલ કરતે હો, લિફ્ટ કહીં પે નહીં રુકતી, સિર્ફ જહાં ફ્લોર આતા હૈ વહીં પે રુકતી હૈ. વોશિંગ મશીન મેં આપ કંટ્રોલ કરતે હો, કિતને બાર વોશ કરના હૈ, કિતની બાર ડ્રાય કરના હૈ, હા, કિતને ટાઈમ રિન્સ કરના હૈ, દો બાર કરના હૈ, તીન બાર કરના હૈ, તો ધીસ ઇઝ ઓલ. એન્ડ ફ્લોર મિલ, આટા ચક્કી મેં ભી આપ લોગ ઉસકો કંટ્રોલ કરતે હો કે ભાઈ કોન સા આટા કરના હૈ, અકોર્ડિંગલી કિતને મિનિટ ચલાના હૈ, યે સબ હમ કંટ્રોલ કરતે હૈ. ધીઝ આર ઓલ કંટ્રોલ એક્ઝામ્પલ્સ. ઓકે, તો ઇન શોર્ટ કંટ્રોલ સિસ્ટમ હૈ ક્યા? તો સબસે પહેલે તો સિસ્ટમ કી બાત કરતે હૈ. સિસ્ટમ કિસે કહેતે હૈ? ઇલેક્ટ્રિકલી યા ટેકનિકલી સિસ્ટમ ઇઝ નથિંગ બટ એની અરેન્જમેન્ટ જિસકા હમ લોગ સ્ટડી કરતે હૈ. જૈસે અભી મેં
सीलिंग फैन का स्टडी कर रहा हूँ, देन इट इज गोइंग टू बी द सीलिंग फैन इज गोइंग टू बी माई सिस्टम, राइट? इफ आई एम स्टडिंग अबाउट अ लैपटॉप, देन लैपटॉप इज माई सिस्टम. तो ये सिस्टम को दिखाएं कैसे? सिस्टम को दिखाने के लिए तो पूरा उस पर ड्रॉ करना पड़ेगा. तो सिस्टम बहुत सारे तरीके की होती है, उसको हम लोग दिखा नहीं सकते हर वक्त ड्रॉ कर करके, इसलिए हम उसको एक डब्बे से दिखाते हैं जिसको बोलते हैं ब्लैक बॉक्स रिप्रेजेंटेशन. सो इट्स अ बॉक्स विच कैन बी एनी प्लांट और प्रोसेस और इक्विपमेंट. ये कुछ भी हो सकता है, ये ऐसा मशीन इक्विपमेंट प्लांट या प्रोसेस है जो कुछ इनपुट लेता है और जो कुछ आउटपुट देता है. डू यू गेट इट? सिंपल इनफ. जैसे कि पंखा, सीलिंग फैन इनपुट क्या है? वोल्टेज. एंड आउटपुट क्या है? स्पीड, ब्लेड्स का रोटेशन. समझ में आ रहा है कुछ? गुड. चलो, तो इन जनरल वी कैन रिप्रेजेंट एनी अरेंजमेंट, एनी सिस्टम इन दिस फैशन, राइट? तो सिस्टम और एनवायरनमेंट बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, मैं बहुत सिंपल बना के बोलता हूँ. जिस चीज की बात कर रहे हैं उसको एक बॉक्स में हम रिप्रेजेंट करते हैं, दैट इज अवर सिस्टम. और उसके बाहर वाली पार्ट जो होती है उसको हम लोग एनवायरनमेंट बोलते हैं. अगर आप थर्मोडायनेमिक्स पढ़े हैं 11th 12th में, तो उसमें ये उसके बारे में आप पढ़ चुके होंगे. गुजराती मैंने प्रणाली कहता था आपने. तो ये सिस्टम है जिसमें कुछ इनपुट्स होते हैं हर एक सिस्टम में और कुछ आउटपुट्स होते हैं. वॉट इज यूनिक अबाउट दिस सिस्टम? दैट ऐसे सिस्टम में इनपुट और आउटपुट अलग अलग चीजें होती है. जैसे हमारे मशीन है तो उसमें इनपुट भी इलेक्ट्रिकल है, वोल्टेज एंड आउटपुट भी इलेक्ट्रिकल है, सपोज करंट है. बट ऐसे जो हम कंट्रोल सिस्टम में अभी पढ़ रहे हैं उसमें इनपुट कुछ और हो सकता है, आउटपुट कुछ और हो सकता है, बट आउटपुट इज द एजेंसी जो हमें कंट्रोल करनी है. जैसे सिंपल फिर से वही चीज करते हैं, पंखे की बात करते हैं. तो सीलिंग फैन इज दिस बॉक्स, ठीक है ना? उसका इनपुट है इलेक्ट्रिकल वोल्टेज और उसका आउटपुट है स्पीड रोटेशन, मतलब मैकेनिकल डिवाइस है. तो इस तरह से इनपुट और आउटपुट दो अलग अलग एजेंसी हो सकती है. जैसे मैं वोल्टेज चेंज करूंगा जैसे रेगुलेटर से, अकॉर्डिंगली मेरी स्पीड चेंज होगी, ठीक है? ये मेरी सिस्टम है तो ठीक है. तो उसमें अच्छी बात है ना, मैं वोल्टेज देता हूँ, पंखा चलता है. प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि मुझे जो आउटपुट चाहिए वो आउटपुट हो सकता है इस इनपुट से मिले ना भी मिले. और दूसरा एक प्रॉब्लम होता है डिस्टर्बेंस का. व्हाट इज डिस्टर्बेंस? सप्लाई वोल्टेज चेंज होना या बाहर की हवा लगना या कुछ भी और कुछ चीज हो सकती है. सो बिकॉज ऑफ डिस्टर्बेंस और बिकॉज ऑफ दी एट प्रेजेंट सिचुएशन ऐसी है कि मेरा आउटपुट इन मेरी चॉइस के हिसाब से नहीं है. मेरा पंखा है, सपोज मैंने कुछ नहीं किया, पंखा लगा दिया, स्विच चालू कर दी, तो पंखा फुल स्पीड पे चलेगा, ठीक है? मुझे तो स्पीड कम चाहिए, दैट मीन्स आउटपुट इज नॉट एज पर माई चॉइस, है ना? वो ज्यादा है, मुझे कम करना है. तो उसके लिए जो अरेंजमेंट मैं करता हूँ that is called control system. Simple enough, any arrangement to get desired output is called control system. Example देख लेते हैं, देख रहे हो आप, ये पानी का लेवल चेंज हो रहा है. पानी का लेवल से आप एक फ्लोट ऑन ऑफ होता है. आप देख रहे हो जैसे पानी फुल हो जाता है, लेवल आ जाता है, फ्लोट वाल को क्लोज कर देता है, ठीक है? तो ये वाटर लेवल कंट्रोल हुआ. तो आउटपुट मेरा लेवल जब तक चेंज, मतलब लेवल डिजायर्ड लेवल नहीं हुआ तब तक मैं उसको चेंज करता रहूँ, ठीक है? तो अब इस सिस्टम में सिस्टम क्या है? तो प्लांट है एक टैंक जिसमें पानी एक लेवल तक भरना है, तो इट इज अ सिस्टम हो गई. और इनपुट क्या है? पानी का फ्लो और आउटपुट है लेवल, ठीक है? आप समझना है, आउटपुट है लेवल. हमें कंट्रोल क्या करना है? लेवल कंट्रोल करना है. उसके लिए हम जो अरेंजमेंट लगाते हैं, जैसे कि यहाँ पे एक फ्लोट लगाया है और ये फ्लोट वाल को बंद कर रहा है, इसको बोलते हैं कंट्रोल सिस्टम. और डिस्टरबेंस क्या हो सकता है? यहाँ पे कुछ कचरा आ गया या पानी का फ्लो थोड़ा इधर उधर हुआ या यहाँ पे वाल किसी ने खोल दिया, तो इसकी वजह से डिस्टर्बेंस आता है. तो डिस्टरबेंस की वजह से मेरा आउटपुट लेवल चेंज हो जाता है, उसको मुझे मेंटेन करना है.
बेटा क्या नहीं दिख रहा आपको? पीपीटी नहीं दिख रही क्या? देखो आप हाँ, जो पीपीटी जब भी नहीं दिखे तो आपको जो प्रेजेंटिंग लिखा है उसके ऊपर क्लिक करना है ना? ठीक है, एयर कंडीशनर का एक एग्जांपल देखते हैं। ये मेरा एसी है, कंट्रोल क्या करते हैं हम? तो टेम्परेचर कंट्रोल करते हैं। तो एसी का आउटपुट है कूलिंग या टेम्परेचर, और इनपुट है वोल्टेज, है ना? और डिस्टरबेंस क्या है उसमें? किसी ने अपना अपना रूम है उसका खिड़की खोल दिया या दरवाजा खोल दिया तो थोड़ी गर्म हवा आ गई, या वोल्टेज चेंज हुआ, तो ये सब डिस्टरबेंस है। ये डिस्टरबेंस को फेस करते हुए मुझे अपना कूलिंग कंट्रोल करना है। तो कूलिंग कंट्रोल करने के लिए मेरे पास जो अरेंजमेंट मैं लगाऊंगा, अभी मैंने लगा ही नहीं है, दैट इज नोन एज अ कंट्रोल सिस्टम। तो अभी वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड के कंट्रोल सिस्टम क्या होती है। तो इन इन शॉर्ट कंट्रोल सिस्टम से पहले हम सिस्टम के बारे में देख रहे हैं। सिस्टम इज एनी अरेंजमेंट ऑफ कंपोनेंट्स और आइटम्स कनेक्टेड टुगेदर टू परफॉर्म अ टास्क। ईच सिस्टम हैज सर्टन इनपुट्स एंड सर्टन आउटपुट्स। अभी हम एक इनपुट एक आउटपुट वाले सिस्टम का स्टडी कर रहे हैं। तो अगर उसमें कोई आउटपुट है तो वो हो सकता है हमारी चॉइस का हो सकता है ना हो। ना हो तो क्या करें? वो सब्जेक्ट है कंट्रोल सिस्टम। ठीक है, रेफ्रिजरेटर है ना? वंस अगेन इट इज हैविंग इनपुट एज अ वोल्टेज एंड आउटपुट इज कूलिंग या टेम्परेचर। और डिस्टरबेंस, बार बार हमने दरवाजा खोल दिया या वोल्टेज चेंज हुआ या कुछ भी डिस्टरबेंस हो सकता है जो कूलिंग को होने नहीं दे रहा या कम ज्यादा कर रहा है। ठीक है, सो इन शॉर्ट कंट्रोल सिस्टम इज हैविंग आउटपुट जिसको हमें कंट्रोल करना है। जो पैरामीटर हमें अपने हिसाब से चाहिए इट इज कॉल्ड द आउटपुट, इट इज कॉल्ड कंट्रोल्ड वेरिएबल। पैरामीटर यू वांट फ्रॉम द इक्विपमेंट। इनपुट इज कंट्रोलिंग वेरिएबल जिसकी वजह से मेरा आउटपुट चेंज हो रहा है। एंड डिस्टरबेंस इज अनडिजायरेबल इफेक्ट, जिस जो हमें चाहिए नहीं बट होता है। अनडिजायरेबल इनपुट अफेक्टिंग दी आउटपुट। तो डेफिनेशन अब कंट्रोल सिस्टम की बहुत सिंपल बना देते हैं। चलो मैं डिस्प्ले करूं, उससे पहले हम लोग गेस करते हैं। कंट्रोल सिस्टम मतलब एनी अरेंजमेंट टू गेट डिजायर्ड आउटपुट। तो मेरा कुछ इक्विपमेंट है, जो पंखा है वो स्पीड अच्छे से नहीं दे रहा है, तो एडिशनली मैं क्या करूंगा? स्पीड रेगुलेटर लगाऊंगा जिससे अब मेरी स्पीड अपने हिसाब से आ जाएगी। तो ये जो मैंने स्पीड रेगुलेटर लगाया दैट इज नोन एज कंट्रोल सिस्टम, है ना? तो डेफिनेशन क्या बनेगी? एनी अरेंजमेंट टू गेट डिजायर्ड आउटपुट, डिजायर्ड परफॉर्मेंस अटैच टू अ सिस्टम इज नोन एज अ कंट्रोल सिस्टम, राइट? अरेंजमेंट टू गेट डिजायर्ड आउटपुट फ्रॉम अ प्लांट और अ प्रोसेस और अ मशीन और एन इक्विपमेंट इज कॉल्ड अ कंट्रोल सिस्टम। डू यू गेट इट? दो लाइन है, पता चल रहा है कुछ कि कंट्रोल सिस्टम क्या है? गुड। चल अभी मैं देखते हैं क्या पता चला। तो ये मेरी एक क्विज है ना, आपको देखने के लिए कि मैंने अभी तक पता पढ़ाया कुछ पता चला कि नहीं। कंसिडर यू आर राइडिंग ऑन अ बाइक, है ना? ये जिग्नेश लग रहा है मुझे। ठीक है, तो अभी वो जा रहा है एंड 60 पे चलाना है उसको। तो मुझे बताओ इसमें सिस्टम क्या है? चलो राइट आंसर इन चैट सेक्शन। गुड, बाइक ऑटोमोबाइल इज द सिस्टम। परफेक्ट, ऑटोमोबाइल और बाइक इज द सिस्टम। इनपुट क्या है? इनपुट स्पीड नहीं है बेटा, इनपुट या ग्रेट फ्यूल, अमाउंट ऑफ फ्यूल, एक्सीलरेटर। इनपुट इज एक्सीलरेटर और इट्स पोजिशन, जिससे फ्यूल की मात्रा कम ज्यादा होती है, राइट? फ्यूल इज इनपुट, बट एक्सीलरेटर से हम फ्यूल का इनटेक कम या ज्यादा करते हैं, है ना? तो इट इज एन इनपुट। डू यू गेट इट? एंड आउटपुट इज
अब बताओ जिग्नेश आउटपुट क्या हुआ? ग्रेट, स्पीड क्या? स्पीड। तो मुझे इसको 60 किलोमीटर पर आवर पे ले जाने के लिए जो अरेंजमेंट है, कौन सी अरेंजमेंट है स्पीड कंट्रोल करने के लिए? आपके बाइक में व्हाट अरेंजमेंट इज देयर टू कंट्रोल द स्पीड? एक्सिलरेटर। ग्रेट, एक्सेलेंट। सो ये आपकी सिस्टम हुई। सो द अरेंजमेंट टू कंट्रोल द स्पीड इज एक्सिलरेटर। अब ये जो एक्सिलरेटर है वो आप चेंज करते हो, इससे फ्यूल चेंज होता है, अमाउंट ऑफ फ्यूल, और इससे स्पीड कम या ज्यादा होती है। तो ये सिस्टम हो गई, पता चला। लाइकवाइज एनी यू कैन फाइंड आउट कि ये जो प्रॉब्लम मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ये प्रॉब्लम की सिस्टम है एक बाइक, इसके इनपुट है फ्यूल या फ्यूल इनटेक, आउटपुट है स्पीड, और उसको डिजायर स्पीड पे चलाने के लिए यू हैव सम अरेंजमेंट जिसको बोलते हैं कंट्रोल सिस्टम। वेरी ट्रू, वेरी ट्रू। एंड इसके बारे में हम सीखने वाले हैं, ठीक है। और डिस्टरबेंस क्या होगा? चलो कम ऑन, व्हाट डिस्टरबेंस कैन बी देयर टू दिस सिस्टम? जब ये कोई बंदा बाइक को 60 किलोमीटर पर चलाने के, यस, फ्रिक्शन इज वन, एनीथिंग एल्स? वेरी गुड। वेरी गुड। स्पीड ब्रेकर है, ट्रैफिक है, जिसकी वजह से मुझे ब्रेक लगानी पड़ेगी, ये सब मेरे डिस्टर्बेंस हुए, है ना। तो अब हम क्या करते हैं, डिस्टर्बेंस को रिजेक्ट करते हैं। मुझे ब्रेक लगानी पड़ी तो फिर मैं एक्सीलेटर ज्यादा देके फिर से उस स्पीड को आने को ट्राई करता हूँ, राइट। सो दिस इज हाउ अ कंट्रोल सिस्टम वर्क्स, राइट। सो दीज आर सम वेरी सिंपल एग्जाम्पल जिससे आप कंट्रोल सिस्टम के कोई भी प्रॉब्लम को समझ सकते हो। अगर आपका बेसिक्स इस सब्जेक्ट में क्लियर है, देन यू आर गोइंग टू एंजॉय दिस सब्जेक्ट वेरी मच। वेरी इजी सब्जेक्ट एंड वेरी इंपॉर्टेंट ऑल्सो, एंड यू आर यूजिंग इट इन योर डे टू डे लाइफ। सो लेट्स ट्राई टू रिलेट हाउ यू आर डूइंग इट, राइट। आगे बढ़े। सो कंट्रोलर, सी जैसे आपने बताया कि आपकी बाइक है, उसको कुछ फ्यूल इनपुट मिल रहा था, कुछ स्पीड पे चल रही थी, राइट। मैंने बाइक चालू कर दी तो क्या वो 60 पे चलेगी? नहीं, उसको पता नहीं कितना फ्यूल मिल रहा है कि, तो यू नो, यू नेवर नो व्हाट इज गोइंग टू बी द आउटपुट। वो बाइक कोई भी स्पीड पे चल सकती है, या हो सकता है जीरो स्पीड पे चले। तो उसको स्पीड को रिक्वायर्ड स्पीड में ले जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? आई नीड टू हैव अ अरेंजमेंट नोन एज अ कंट्रोलर। कंट्रोलर मेरे इनपुट मतलब के चॉइस के हिसाब से सिग्नल चेंज करेगा। तो यहाँ पे हमारा कंट्रोलर क्या है, बाइक वाले एग्जांपल में हमारा जो एक्सीलेटर है जिसके एक वायर जुड़ा होता है जो फ्यूल के वाल को ओपन क्लोज करता है, वो कंट्रोलर है। सो कंट्रोलर इज एन अरेंजमेंट जो कि सिस्टम को आउटपुट चेंज करने में हेल्प करता है, राइट। विदाउट कंट्रोलर प्लांट में सीधा सीधा इनपुट दे दिया तो आउटपुट चेंज नहीं, राइट। कंट्रोलर इज एन अरेंजमेंट टू मैनिपुलेट मतलब चेंज द इनपुट और टू कैंसल द इफेक्ट ऑफ डिस्टरबेंस एंड गेट डिजायर्ड आउटपुट। एंड यहां पे आएगा गेट, ठीक है। कंट्रोलर क्या है, है ना। कंट्रोलर एक ऐसी अरेंजमेंट, अब कंट्रोलर का सिंपल एग्जांपल देखते हैं, जैसे हमारा सीलिंग फैन, राइट, रेगुलेटेड कंट्रोल सिस्टम। चलो वो बाद में देखते हैं एग्जांपल। सो कंट्रोल सिस्टम इज रेगुलेटेड और नॉट। जनरली हम जो सिस्टम पढ़ते हैं उसकी दो तीन वैरायटी होती है, हम दो वैरायटी के बारे में पढ़ेंगे। रेगुलेटेड कंट्रोल सिस्टम मतलब कि मुझे पता है कि मुझे इस रूम में टेम्परेचर 25 डिग्री मेंटेन करना है, तो वो मेरा हो गया कि डिजायर्ड आउटपुट, वो कांस्टेंट है। अब एक्चुअल इनपुट उतना है कि नहीं है पता नहीं है, तो मुझे कंट्रोलर से वो आउटपुट चेंज करना है, मैनिपुलेट करना है, सो दैट हमेशा 25 डिग्री रहे। ऐसे सिस्टम को बोलते हैं रेगुलेटर आउटपुट। और उसमें जो हम इनपुट देते हैं उसको हम लोग बोलते हैं सेट पॉइंट या रेफरेंस वैल्यूज, राइट। सो सेट पॉइंट मतलब रिक्वायर्ड आउटपुट, कितना टेम्परेचर चाहिए, तो कोई 25 डिग्री चाहिए, कैसे लाना है वो कंट्रोलर उसके ऊपर काम करेगा, है ना। कैसे करता है वही तो इस सब्जेक्ट में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सिंपल सा ब्लॉक डायग्राम है कि किसी भी सिस्टम में
जो भी इनपुट आते हैं उससे कुछ भी आउटपुट मिलेगा, बट वो हमारी चॉइस का हो या ना भी हो, तो उसको अपनी चॉइस का आउटपुट लाने के लिए एडिशनल अरेंजमेंट बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं कंट्रोल सिस्टम। और जो फिजिकल आइटम इसमें हेल्प करती है उसको हम बोलते हैं कंट्रोलर, कंट्रोल करने वाला मतलब कंट्रोलर। और उसको जो इनपुट देते हैं, हुक्म देते हैं, कमांड, उसको बोलते हैं सेट पॉइंट या रेफरेंस वेज। ठीक है, तो मेन प्रॉब्लम हियर इज टू रिजेक्ट द इफेक्ट ऑफ डिस्टर्बेंस, क्योंकि हमने एक सेट पॉइंट तो दे दिया, सेट पॉइंट के हिसाब से इनपुट भी दे दिया, राइट। तो अब चेंज क्या होगा, आउटपुट चेंज होगा सिर्फ डिस्टर्बेंस की वजह से। तो डिस्टर्बेंस की वजह से जो भी चेंज होता है अकॉर्डिंगली मुझे इनपुट में थोड़ा बहुत वेरिएशन करना पड़ेगा, दैट इज द रेगुलेटेड कंट्रोल सिस्टम। एग्जाम्पल जैसे मैंने बताया कि 25 डिग्री पे टेम्परेचर पे अगर मुझे एसी चलाना है तो दैट इज अ एग्जाम्पल ऑफ रेगुलेटेड कंट्रोल सिस्टम, राइट। एग्जाम्पल देखते हैं जो हमने बात की, ये मेरा सीलिंग फैन का एग्जाम्पल है। तो इनपुट है इसमें सिस्टम है सीलिंग फैन, ठीक है, इनपुट है इलेक्ट्रिकल एनर्जी, एसी वोल्टेज। अब ये एसी वोल्टेज अगर मैंने दे दिया तो सीलिंग फैन तो फुल स्पीड पे चल जाएगा, फुल वोल्टेज दे दिया तो, बट मुझे अपने हिसाब से स्पीड चेंज करनी है, तो जो अरेंजमेंट में लगाऊंगा वो है कंट्रोलर, राइट। ऑन ऑफ करने के लिए स्विच एंड फिर स्पीड को रेगुलेट करने के लिए स्पीड रेगुलेटर, राइट। तो जिसको बोलेंगे कंट्रोलर। आई होप यू गेट इट, है ना, पता चल रहा है कंट्रोलर क्या है, राइट। किसी भी सिस्टम का आउटपुट चेंज करने के लिए जो एडिशनल अरेंजमेंट हम लगाते हैं वो कंट्रोल सिस्टम है, और कंट्रोलर उसका एक पार्ट है, ठीक है। कंट्रोलर इनपुट लेता है और आउटपुट को मैनिपुलेट करता है, ठीक है। दिस इज हाउ द अरेंजमेंट वर्क्स। नाउ लेट्स गो टू द ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम। तो सिस्टम ओपन लूप हो सकती है या क्लोज लूप। अभी जो आपने एग्जांपल देखा कि एक बंदा बाइक चला रहा था, वापस जाके देखते हैं कहाँ गया बाइक वाला, क्या चलो ये बंदा बाइक चला रहा है और उसकी एक रिक्वायरमेंट क्या थी कि 60 पे चलाएगा, ठीक है। तो रिक्वायर्ड आउटपुट इज 60 एंड ये बंदा चला रहा है बाइक, सिस्टम सब पता है। अब इसके लिए ये 60 पे चल रही है कि नहीं बाइक को पता चलेगा, नहीं पता चलेगा। यूजर जो राइडर बैठा है उसके ऊपर, ड्राइवर बैठा है, उसको स्पीडोमीटर में देखना पड़ेगा, और अगर स्पीड कम है तो वो एक्सीलेटर की पोजीशन चेंज करेगा, और स्पीड ज्यादा है तो एक्सीलेटर की पोजीशन लो करेगा और ब्रेक लगाएगा, है ना। तो अगर ये सुपरवाइजर निकाल दे तो मशीन अपने आप उसका आउटपुट चेंज नहीं कर सकती। हाँ, अगर मैंने एक्सीलेटर का पोजीशन एक जगह पे फिक्स कर दिया, मुझे पता है कि एक्सीलेटर इतना रखने से ऐसे 30 डिग्री ट्विस्ट करूंगा तो स्पीड इतनी होगी, 40 डिग्री पे इतनी होगी, इस तरह से अगर कैलिब्रेट करके मैं वहां पे कर दूं और फिर कुछ नहीं करूं, तो ऐसे सिस्टम को बोलेंगे ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम, जिसमें मशीन का आउटपुट चेंज तो होता है इनपुट से, मशीन का आउटपुट चेंज तो होता है इनपुट से, बट इनपुट की वैल्यू हम आउटपुट के हिसाब से चेंज नहीं करते। आउटपुट कम है या ज्यादा, इनपुट उतना ही रहता है। ऐसे सिस्टम को बोलते हैं ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम, राइट। जैसे कि आपने टोस्टर रख दिया मीडियम आंच पे, तो अब वो गर्म हो रहा है, बट वो ज्यादा हो गया या कम हो गया वो उसके कैलिब्रेशन पे, उसका मीडियम डायल अगर खराब हो गया है तो वो टोस्ट जल जाएगा या ठीक से टोस्ट नहीं होगा। इसी तरह से आपका जो भी अरेंजमेंट है तो उसमें अगर टेम्परेचर मेजर होके उसके हिसाब से इनपुट कंट्रोल नहीं हो रहा, चेंज नहीं हो रहा, तो ऐसे सिस्टम को ओपन लूप सिस्टम। आउटपुट हैज नो इफेक्ट ऑन इनपुट, है ना, आउटपुट इनपुट को अफेक्ट नहीं कर रहा है। आउटपुट कंट्रोल बाय इनपुट, बट देर इज नो मीन्स टू सी दैट इट इज एज पर द रिक्वायरमेंट और नॉट, राइट। डिफरेंट इनपुट्स आर कैलिब्रेटेड फॉर डिफरेंट आउटपुट बेस्ड ऑन द प्रीवियस ऑपरेशन। जैसे कि हमारा सीलिंग फैन, सीलिंग फैन में 1 2 3 4 5 लिखा होता है,
अब पता है कि वन पे चलाएंगे तो मिनिमम पे चलेगा, टू पे थोड़ा ज्यादा, थ्री पे थोड़ा ज्यादा, फोर पे थोड़ा ज्यादा, बट मुझे एग्जैक्ट सपोज 400 RPM पे चलाना है तो वो कुछ नहीं कर सकता। वो तो मुझे पता है कि 5 डिफरेंट पोजिशंस आर देयर जिसके हिसाब से पंखा चलता जाएगा। तो ऐसे सिस्टम को बोलेंगे क्लोज लूप। पंखे की स्पीड उसको बताती नहीं है कि मैं कम हूँ मुझे बढ़ाओ, वो तो हमें देखना पड़ेगा, मतलब सुपरवाइजर इज रिक्वायर्ड। सो डिस्टर्बेंस कैन अफेक्ट द आउटपुट, सुपरवाइजर मतलब हम जो ऑपरेटर है वो चाहिए। ऐसे मशीन्स को हम बोलते हैं मैनुअल मशीन, है ना, कि जिसमें हमें इंटरवीन करना पड़ता है चीजों को चेंज करने के लिए, ऑन ऑफ करने के लिए। ऐसी चीज, ऐसे मशीन्स को ओपन लूप मशीन्स बोलते हैं। एग्जाम्पल स्पीड कंट्रोल ऑफ फैन रेगुलेटर जो हमने अभी बात की, राइट। नाउ सम एग्जाम्पल्स ऑफ ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम, लुक एट दिस एग्जाम्पल्स, कैन यू सी? ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, इज इट ओपन लूप और क्लोज लूप? इट इज अ ओपन लूप, क्योंकि उसमें प्री डिफाइंड टाइमर होता है। ऑटोमेटिक उसमें क्या होता है कि सिर्फ और सिर्फ अपने आप बंद हो जाता है, बट उसमें टाइमर ऑलरेडी होते हैं कि भाई इस मोड में चलाया मैंने तो 15 मिनट के लिए वॉश, फिर थोड़े एक बार रिंस, और फिर 2 मिनट के लिए ड्राई, फिर टू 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 बजेगा और फिर आप कपड़े निकाल लो। तो कपड़े ज्यादा गंदे हैं, कम गंदे हैं, धूप धुल गए, सूख गए, इसके लिए कम ज्यादा टाइम पे वो नहीं चलता। दैट्स वाई इट इज एन ओपन लूप सिस्टम। इलेक्ट्रिक बल्ब आपने चालू कर दिया, लाइट की अमाउंट कम या ज्यादा है, सपोज जैसे दिन में लाइट चालू कर दी तो लाइट ज्यादा है, जरूरत नहीं है, तो वो अपना लाइट खुद कम नहीं कर सकता, इसलिए उसको ओपन लूप। इनपुट दे दिया, आउटपुट आएगा, आउटपुट और इनपुट एक दूसरे को रिलेट नहीं कर सकते। हैंड ड्रायर, ये जो बंदा देख रहे हो ना आप, अपना बाल सुखा रहा है, तो उसको पता नहीं चलता कि बाल सूख गए, अब मैं स्लो कर दूं, है ना। हेयर ड्रायर अपने आप बंद नहीं हो जाता कि भाई बाल सूख गए, जितना आप चलाते जाओगे वो हेयर ड्रायर अपना काम करता जाएगा। ब्रेड टोस्टर की ऑलरेडी हमने बात की। ऑडियो सिस्टम, ऑडियो का सिस्टम आप कभी कभी आपने देखा होगा, कहते हैं आप मूवी देखते हो या कोई वेब सीरीज या कोई सीरियल देखते हो तो एड आती है तो वॉल्यूम अपने आप बढ़ जाता है। नाउ यू नीड टू कंट्रोल इट, बट अगर ऐसी अरेंजमेंट है कि वॉल्यूम अपने आप कंट्रोल हो तो उसको क्लोज लूप बोलेंगे, बट यहाँ पे नहीं होता, वॉल्यूम आपको खुद कम करना पड़ता है। दैट्स व्हाई इट इज अ ओपन लूप सिस्टम। वाटर, पानी का फ्लो, उसमें भी आप देख सकते हो वाल्व की पोजीशन आप चेंज कर सकते हो, नॉड थोड़ा बंद करिए थोड़ा खोलिए, प्रमाणे पानी में फ्लो वधारे ओछो थाय, पर अगर फ्लो ज्यादा है तो नल अपने आप कम होने वाला है नहीं, उसको आपको कम करना पड़ेगा। दैट्स व्हाई इट इज ऑल्सो अ फॉसेट, એટલે નળ હને, વોટર ફોસેટ લખ્યું છે ને, FACET એટલે નળ। ટીવી રિમોટ કંટ્રોલ, ક્લોથ્સ ડ્રાયર, શેડ્સ ઓર બ્લાઇન્ડ્સ ઓન અ વિન્ડો, આપણે તડકો આવતો હોય તો એની મેળે મતલબ બ્લાઇન્ડ્સ પડી જવા જોઈએ, અને અંધારું હોય તો બ્લાઇન્ડ્સ ખુલી જવા જોઈએ, એવું નથી થતું। દેટ્સ વાય દે આર ઓપન, તમારે જાતે ખોલવા બંધ કરવા પડે, રાઈટ। प्रिंटर्स, दीज आर ऑल एग्जाम्पल्स ऑफ ओपन लूप। व्हाट डू यू कंक्लूड फ्रॉम ऑल दिस एग्जाम्पल्स? कोई भी सिस्टम जिसमें आउटपुट क्या होता है वो हमें चेंज करना पड़ता है, ऑपरेटर को, ह्यूमन बींग्स को चेंज करना पड़ता है, सुपरवाइजर को करना पड़ता है, मशीन को खुद पता नहीं चलता है, ऐसे सिस्टम को बोलते हैं ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम। और इस सिस्टम में क्या प्रॉब्लम है या क्या एडवांटेजेस है? सब तो ये सिंपल सी चीज है, जैसे कि पंखे का रेगुलेटर हो गया, सिर्फ डायल है 1 2 3 4 5 चेंज करते जाओ और स्पीड चेंज होती है। इट इज वेरी सिंपल इन कंस्ट्रक्शन एंड डिजाइन, सस्ता भी होता है ऐसी अरेंजमेंट, इजी टू मेंटेन, है ना, कुछ मेंटेन ही नहीं करना होता है कुछ में, तो जनरली स्टेबल। स्टेबिलिटी क्या होती है उसके बारे में वी डिस्कस इन थोड़े लेक्चर्स के बाद देखेंगे, पर किसी भी चीज में स्टेबल होना मतलब कि मैं वोल्टेज दूं तो पंखा चले ही नहीं या बहुत डेंजरस स्पीड पे चलने लगे, ये अनस्टेबल सिचुएशन। तो स्टेबल सिस्टम ऐसी हुई कि भाई मैंने पंखा दिया तो वो ठीक ठाक लिमिटेड फाइनाइट स्पीड पे चलेगा, डेंजरसली हाई या जीरो स्पीड पे नहीं। तो ये दो सिचुएशन अनस्टेबिलिटी दिखाती है, बाकी सिस्टम में भी स्टेबल है। ठीक है, इट इज कन्वीनियंट टू यूज एज आउटपुट इज डिफिकल्ट टू मेजर, राइट।
आउटपुट जो है वो मेरी, जैसे कि लैब बल्ब की बात करूँ तो बल्ब का आउटपुट है लाइट, तो लाइट मेजर कैसे करूँ? अगर लाइट मेजर करना है तो मुझे लाइट सेंसर लगाना पड़ेगा, तो सब कॉस्टली अरेंजमेंट हो जाती है। बट ओपन लूप है तो ठीक है, स्विच चालू किया काम खत्म, या फिर एक रेगुलेटर लगा दिया जिससे आप लैंप की इंटेंसिटी खुद कम ज्यादा कर सकते हैं। डिसएडवांटेजेस ऑफ ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम आर इनएक्यूरेट है ना, मुझे आप पंखा चलाते हो आप जानते हो कि कभी एक पे दो पे तीन पे चार पे चलाते हो पर आपको अपनी डिजायर स्पीड फिर भी नहीं मिलती है ना, आपको एग्जैक्ट जो स्पीड पे चलाना है उस स्पीड पे आप नहीं चला पाते, इट इज इनएक्यूरेट, अनरिलायबल, उससे पता नहीं चलेगा आउटपुट कितना आएगा। एनी चेंज इन आउटपुट कैन नॉट बी कोरिलेटेड करेक्टेड ऑटोमेटिकली, अगर डिस्टर्बेंस आ गया बीच में तो फिर वो डिस्टर्बेंस को इसको पता नहीं चलेगा, वो तो जिस पोजीशन पे है उस पोजीशन पे, जैसे मैं पंखे को चला रहा हूँ फैन रेगुलेटर से और वोल्टेज कम हो गया तो स्पीड अपने आप कम हो जाएगी, अब वो रेगुलेटर अपने आप उसकी पोजीशन वन से टू पे नहीं करेगा कि भाई वोल्टेज कम हो गया स्पीड कम हो गई मुझे थोड़ा बढ़ना चाहिए, नो इट डज नॉट हैपन, आई होप यू गेट इट। सो दिस इज दी डिसएडवांटेजेस ऑफ अ ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम, ठीक है। नाउ दिस इज दी हार्ट ऑफ दिस सब्जेक्ट, क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम। सो व्हाट इज अ क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम? कोई भी सिस्टम है उसका जो आउटपुट है उसको आप मेजर करो और फिर इनपुट को दो कि भाई ये आउटपुट जो है वो इतना है, फिर इनपुट में मैं कंपेयर करूँ उसके साथ कि भाई ये रिक्वायर इनपुट इतना था और एक्चुअल इतना है, अगर इस दोनों के बीच में कोई डिफरेंस हुआ तो उसको हम बोलेंगे एरर, और फिर कंट्रोलर ऐसे काम करेगा कि वो एरर को कम किया जाए। एक छोटे से एग्जांपल से इसको समझने का ट्राई करेंगे, ठीक है, पता चल रहा है? आर यू गेटिंग अप टिल नाउ व्हाट एवर वी आर डिस्कसिंग? प्लीज राइट इन द चैट सेक्शन। ओके गुड, सो लेट अस से आई एम हैविंग अ एयर कंडीशनर, तो एयर कंडीशनर टेम्परेचर कंट्रोल करता है। एयर कंडीशनर कैसे काम करता है सबको पता होगा, नहीं पता है तो थोड़ा बता देता हूँ कि एयर कंडीशनर में एक कॉम्प्रेसर होता है, वो कॉम्प्रेसर जितनी बार ऑन होता है उतनी बार कूलिंग होता है और जितनी बार वो ऑफ हो जाता है कूलिंग नहीं होता है, ठीक है, ये सिंपल सा लॉजिक है। तो मेरा प्लांट क्या है यहाँ पे, एयर कंडीशन जिसमें लगा हुआ है वो रूम है ना, जैसे कि आप जहाँ बैठे हो वो वाला रूम जिसमें एसी है, तो उसका टेम्परेचर मेजर करना पड़ेगा, आउटपुट है टेम्परेचर उसको मेजर करना पड़ेगा, इनपुट है वोल्टेज, राइट, तो वोल्टेज ऑन रहेगा स्विच ऑन रहेगी तो मतलब प्लांट कूलिंग चालू रहेगा और ठंडा होता जाएगा, और ऑफ करेंगे तो ठंडा बंद हो जाएगा, इस तरह से सिंपल नॉर्मल एसी हमारे काम करते हैं, पुराने एसी, इन्वर्टर वाले एसी थोड़े अलग होते हैं उसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। तो जैसे मैंने टेम्परेचर मेजर किया, वोल्टेज को कैसे पता चलेगा? सी कंपेयर करने के लिए ये वोल्टेज है और ये है मेरा टेम्परेचर, तो मुझे इस दोनों को सेम फॉर्म में लाना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको इनपुट को रखूंगा सेट पॉइंट 25 डिग्री सेंटीग्रेड, आउटपुट मुझे आएगा एक्चुअल टेम्परेचर से 30 डिग्री सेंटीग्रेड, तो मैंने ये 30 डिग्री सेंटीग्रेड को कन्वर्ट किया, किस में कन्वर्ट किया, से नंबर में, तो ये एक नंबर आ गया 30, ये एक नंबर है 25, दोनों को मैंने सब्ट्रैक्ट किया तो मुझे एरर मिली, क्या मिली कि भाई अभी एक्चुअल टेम्परेचर ज्यादा है और सेट पॉइंट रिक्वायर्ड टेम्परेचर तो कम है, तो एरर मिली मुझे। ये एरर कैसी होगी, ये एरर के एक्चुअल टेम्परेचर ज्यादा है और रिक्वायर्ड टेम्परेचर कम है, तो ये एरर जो भी है वो कंट्रोलर को ऐसे सिग्नल देगी कि भाई ओ कंप्रेसर चालू रखो अभी तो गर्म है रूम है ना, तो कंप्रेसर रूम को मतलब कंप्रेसर चालू रहेगा कूलिंग चालू रहेगा, अब ये हो गया 30 से 28 27 सेम चीज होती रहे सेम चीज होती रहेगी, जब 25 डिग्री हो गया कूलिंग होके अब ये 25 ये भी 25 एरर जीरो, अब कंट्रोलर क्या बोलेगा, नो चेंज, जीरो नहीं कर देगा सब, नहीं तो फिर सब बंद हो जाएगा, इसका मतलब नो चेंज, तो जो भी मेरी सिस्टम है वो इस सिचुएशन में चलने दो, तो नो चेंज का क्या मतलब हुआ कि भाई ठीक है अब कंप्रेसर ज्यादा मत चलाओ नहीं तो ज्यादा कूलिंग हो जाएगा, तो इस तरह से मेरी सिस्टम काम करती है। तो अब मुझे
ये क्लोज लूप सिस्टम है उसको मैं डिफाइन करता, एक्चुअल आउटपुट इज फेड बैक इस तरह से, एंड कंपेयर्ड विद द इनपुट डिफरेंस इज कॉल्ड एरर. When error is zero, we say the actual control is achieved. मतलब हमारा काम हो गया, required output मिल गया. Controller tries to reduce error to minimum or zero. Disturbance is automatically rejected. कुछ भी इसमें बीच में जो भी हुआ उसके हिसाब से actual output change हो जाएगा, तो error भी generate होगी. तो controller को पता चल जाएगा कि अपने आप ये काम करना है. ठीक है, तो यहाँ पे controller कौन है? यहाँ पे कंट्रोलर है एक ऐसी चिप जिसको हम लोग सिग्नल देते हैं, और फिर उसने एक छोटा सा प्रोग्राम लिखा होता है. ये दिखाता है कि भाई टेम्परेचर एरर इतनी है तो कंप्रेसर को ऑन करो, एरर इतनी से कम है तो कंप्रेसर को ऑफ करो. तो ऐसा करने वाली एक चिप होती है जिसको हम लोग बोलते हैं माइक्रो कंट्रोलर, है ना. तो माइक्रो कंट्रोलर, माइक्रो प्रोसेसर एक छोटे से कंप्यूटर है, और उसके बारे में आप अपने थर्ड ईयर क्लास में पढ़ोगे. बट एक्चुअली कंट्रोलर एक सॉफ्टवेयर भी हो सकता है और एक हार्डवेयर भी हो सकता है, या उसका कॉम्बिनेशन भी होता है. अल्टीमेटली हमारा दिमाग जो है ना वो है सबसे बड़ा कंट्रोलर, उसके बारे में भी हम थोड़ी बार डिस्कस करेंगे. तो इन शॉर्ट अ क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम क्लोज लूप है. क्यों? कंटिन्यूसली हम देखते हैं कि मुझे कितना टेम्परेचर चाहिए था, अभी उतना आया कि नहीं. कंटिन्यूसली आई एम कीपिंग कंपेयरिंग एंड मेजरिंग, मेजरिंग एंड कंपेयरिंग, कंपेयरिंग एंड मेजरिंग, राइट. और जब मेरा रिक्वायर्ड आउटपुट आ गया तो फिर मैं यहाँ पे चेंज करना बंद कर दूंगा. कंट्रोलर अब ज्यादा चेंज नहीं करेगा, जो भी सिचुएशन है उसको कंटिन्यू करेगा. नई दो चीजें आपने यहाँ पे देखी, एक आउटपुट इज फीडबैक. ये जो फीडबैक एलिमेंट है ये क्या है? एनी गेसेस? व्हाट इज दिस फीडबैक एलिमेंट? कम ऑन, आपको क्या लगता है? यू कैन राइट योर आंसर इन योर चैट सेक्शन. जो ब्लॉक डायग्राम है उसमें फीडबैक क्या है? एनी गेसेस? Yeah, perfectly. It is a sensor, right? So, आपको basically temperature को measure करना पड़ेगा और उसको उस form में convert करना पड़ेगा जिससे input से compare किया जाए. अगर मेरा temperature degree centigrade में है तो, और input voltage में है, तो temperature से voltage में convert करने वाले arrangement को हम लोग बोलते हैं सेंसर्स या ट्रांसड्यूसर्स, राइट. और इस पर्टिकुलर जो पूरी ब्रांच आती है यहाँ पे, ये है इंस्ट्रूमेंटेशन. नीचे वाली जो पूरी ब्रांच है दैट इज कॉल्ड इंस्ट्रूमेंटेशन, राइट. मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन किसी भी चीज को कंट्रोल करने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है ये, राइट. मैं तभी कंट्रोल कर सकता हूँ जब ठीक से उसको मेजर करके इनपुट के साथ कंपेयर कर पाऊँ. सो दिस इज कॉल्ड द इंस्ट्रूमेंटेशन. सो मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन या कंट्रोल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन पूरा इस एक ब्लॉक डायग्राम का खेल है, राइट. सो इफ यू अंडरस्टैंड दिस ब्लॉक डायग्राम द होल थिंग इज डन, राइट. नाउ आई विल ट्राई एंड एक्सप्लेन द क्लोज लूप कंट्रोल विद द हेल्प ऑफ ह्यूमन बॉडी. हमारा बॉडी जो है वो सबसे बड़ा कंट्रोल सिस्टम है. जैसे कि मुझे 10 फुट दूर पड़ी एक चीज को पिकअप करना है, सो देयर इज आउटपुट. मुझे डिस्टेंस करना है तो मेरा आउटपुट क्या होगा? माय मूवमेंट से, मैं पैर से चलूंगा, वो मेरी मूवमेंट. फिर एक्चुअली मैं वहां पे पहुंचा कि नहीं वो कैसे पता चलेगा? थ्रू माय आईज. तो ये आईज मेरी हुई सेंसर्स. तो आईज मेरे दिमाग को बताएगी. दिमाग क्या है मेरा? दिमाग है मेरा कंट्रोलर. तो दिमाग देखेगा कि नहीं अभी तो 8 फुट दूर है, तो वो फिर मेरे मसल्स को सिग्नल देगा, जिसको यहाँ पे लिखा है ना एक्चुएटिंग सिग्नल्स. तो वो मसल्स को सिग्नल देगा कि ओ भाई अभी 8 फुट बाकी है, चल अभी चलने लग. तो फिर तो दिमाग ने सिग्नल दिया, मसल्स चले फिर से आगे. फिर आईज फिर से देखेगी कि भाई अब तो 2 फुट बाकी है. फिर से देखेंगे कि भाई एक्चुअल डिस्टेंस 2 फुट बाकी है. दिमाग फिर बोलेगा अभी जा थोड़ा. जब हम पहुंच गए
तो फिर भी ये चलते रहते हैं? नहीं, फिर हम देखते हैं कि मुझे जाना था वो जगह पे, पहुंच गए, दिमाग सिग्नल देता है मसल्स को, पैर को, रुक जाओ अभी नहीं जाना आगे, एक्चुअल सिग्नल मतलब एक्चुअल आउटपुट जो चाहिए था वहां पे हम पहुंच गए। तो इस तरह से कंट्रोलर जैसे हमारा ब्रेन काम करता है वैसे काम करता है। तो कंट्रोलर को कौन बताता है, दिमाग में कौन बताता है? दिमाग में आपको पता होता है, आपके मम्मी पापा, आपके पेरेंट्स, उन्होंने आपको सिखाया है, मतलब कि प्रोग्राम किया हुआ है कि कैसे चलना, कैसे खाना, कैसे बोलना, कैसे लिखना, कैसे पढ़ना। तो इसी तरह से हम जो माइक्रो कंट्रोलर या माइक्रो प्रोसेसर है उसको प्रोग्राम कर सकते हैं कि भाई इतना टेम्परेचर हो तो ऐसा करना, इतना टेम्परेचर होता है ऐसा करना। दैट इज व्हाट यू आर गोइंग टू लर्न इन योर हायर सेमेस्टर। इस तरह से एक क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम काम करती है। ओके, डू अंडरस्टैंड व्हाट इज अ क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम? प्लीज राइट डाउन यस और नो इन योर चैट सेक्शन। Good, great, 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 great. So we are almost towards the end of the दस मिनट है तो हम आगे जा सकते हैं। या सो इस तरह से विदाउट सुपरवाइजर टेम्परेचर, इसमें सपोज 25 डिग्री मेंटेन करने की बात कर रहे थे कि अभी हमें कुछ नहीं चाहिए, अपने आप ये अरेंजमेंट 25 डिग्री मेंटेन कर लेगी। तो ऐसी सिस्टम को बोलते हैं ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम। ये रोबोटिक्स का भी बेस है, राइट? रोबोटिक्स के लिए भी आपको यही चीज चाहिए। यू नीड अ कंट्रोलर, यू नीड मेजरमेंट, यू नीड अ ऑटोमेटिक सिग्नल्स, यू ऑलरेडी प्रोग्राम इट कि वो कितना करना है, उसको कितना आगे जाना है, कितना पीछे जाना है, राइट? तो ये इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल दोनों चीज मिलके ये पूरी क्लोज लूप सिस्टम बनती है, राइट? तो क्लोज लूप सिस्टम को मैं सिंपल लैंग्वेज में अभी दो लाइन में एक्सप्लेन करता हूँ। किसी भी सिस्टम का आउटपुट हमारे हिसाब से नहीं हो तो उसको हम मेजर करें, कंपेयर करें इनपुट के साथ, और उस हिसाब से कंट्रोलर को चेंज करें, मतलब कंट्रोलर उस हिसाब से एक्शन ले, और फिर हमारा आउटपुट जो है वो धीरे धीरे चेंज हो जाए और एरर जीरो हो जाए। ऐसी अरेंजमेंट को हम लोग क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम बोलते हैं, राइट? तो क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम आउटपुट इज फीडबैक, फीडबैक करने के लिए मेजरमेंट सेंसर यूज करते हैं जिसको ट्रांसड्यूसर्स भी बोलते हैं, जो आप मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन सब्जेक्ट्स में पढ़ोगे इन योर हायर सेमेस्टर, राइट? तो ये आपका फंडामेंटल हुआ। टेम्परेचर कंट्रोल ऑफ रेफ्रिजरेटर या एयर कंडीशनर अभी हमने डिस्कस किया। चलो अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम। ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिक आयर, राइट? उसमें आपने जो भी उसमें सिल्क या जो भी कॉटन सिलेक्ट किया है उस हिसाब से उतना हीट हो जाए तो अपने आप आयरन बंद हो जाती है। उसको आपको बंद करनी पड़ती है? नहीं, वो अपने आप कट ऑफ हो जाती है। दैट्स व्हाई इट इज एन ऑटोमेटिक, ठीक है? वोल्टेज स्टेबिलाईजर, वोल्टेज स्टेबिलाईजर के बारे में पता नहीं आपने सुना है कि नहीं। अगर वोल्टेज कम ज्यादा होता है तो वो अपने आप उसको स्टेबिलाईज कर लेता है और आउटपुट को कंट्रोल करता है, तो इट इज एन ऑटोमेटिक और सर्वो वोल्टेज स्टेबिलाईजर। वाटर लेवल कंट्रोलर, आजकल हमारे अपार्टमेंट में ये लगे हुए होते हैं। कैसे काम करते हैं? टंकी खाली होती है तो मोटर चालू कर देते हैं, टंकी भर जाती है तो अपने आप मोटर बंद हो जाती है। जब ये लगे होते हैं तो ना पानी हमें टंकी चालू करनी पड़ती है मोटर, ना बंद करनी पड़ती है। कैसे काम करते हैं आप देख सकते हो यहाँ पे स्क्रीन पे कि जब भी पानी जैसे खाली हो रहा है, जैसे वो बॉटम में चला जाएगा ग्रीन लाइट मतलब मोटर चालू, और जैसे फुल हो जाएगा अपने आप मोटर बंद, है ना? तो ये हो गया ऑटोमेटिक वोल्टेज वाटर लेवल कंट्रोलर, ये क्लोज लूप सिस्टम। मिसाइल लॉन्च एंड ऑटोमेटिकली ट्रैक बाय रडार, आजकल आपने सब आयरन मैन और सब मूवीज देखते हो, आप देखते हो कि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मूव करता है मिसाइल भी उसका पीछा पकड़ती है, तो इसको ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम। एयर कंडीशनर ऑलरेडी डिस्कस, कूलिंग सिस्टम इन अ कार, आप उसमें जो नई कार है उसकी बात कर रहे हैं, 1, 2, 3, 4 डायल वाड़ी में नहीं, पर इसमें हम 25 डिग्री 26 डिग्री सेट कर सकते हैं, अकॉर्डिंगली वो कूलिंग सेट होता है, राइट? चलो अब ये कितना स्ट्रगल आप करते हो आप देख सकते हो, ये आप देख सकते हो, ये हीरोइन ने बहुत स्ट्रगल किया था और दूसरे हीरो का मानना कुछ और था। बहुत पॉपुलर मीम है, आइडेंटिफाई द सिस्टम क्लोज लूप और ओपन लूप। आपको क्या करना है, चैट सेक्शन में एक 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 एग्जांपल लिखूंगा,
whether it is open loop or closed loop, आपको answer chat section देता है, बहुत simple है, मजा आएगा आपको. चलो, speed control of car, open loop or closed loop, writing your chat section. Yes, perfect. आप कार की स्पीड आप चेंज करते हो, एक्सीलेटर आप दबाते हो और वो अपने आप चेंज नहीं होती. वेरी गुड, इट्स अ ओपन लूप सिस्टम. सेकंड ऑप्शन, वाटर गीजर, वाटर हीटर, गर्म पानी आपने कभी बात सुन लो. इट इज अ क्लोज लूप, है ना, उसमें एक थर्मोस्टेट करके डिवाइस होती है, एक उसमें सेट पॉइंट होता है, उस लेवल तक टेम्परेचर आ जाए अपने आप वो ऑफ हो जाता है, आपको गीजर को खुद ऑफ नहीं करना पड़ता है ना, कट ऑफ हो जाता है वहां पे, इसलिए गीजर इज अ क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम. टीवी वॉल्यूम कंट्रोल, या वेरी इजी, वॉल्यूम हमें चेंज करना पड़ता है. चलो, आटा चक्की, इट इज ओपन, या जूसर ओपन, किचन मिक्सर ओपन, आप जितनी देर चलाओगे ये मशीन चलेंगे, है ना. आई होप यू कैन अंडरस्टैंड, पता चल रहा है, राइट, यस और नो, गुड. माइक्रोवेव ओवन, ये भी ओपन लूप है ना, क्योंकि इसको जितना टाइम चला है उतना टाइम चलेगा, वो ये नहीं मेजर हो पाएगा कि केक बेक हो गई कि नहीं, अगर आपने ज्यादा देर चला दिया तो जल भी जाएगी केक, दैट्स व्हाई माइक्रोवेव ओवन इज ऑल्सो ओपन लूप सिस्टम. हाँ, टेम्परेचर उसमें कंट्रोल हो जाएगा कि मैंने 180 डिग्री डाला तो 180 डिग्री हो जाएगा तब अपने आप. सो माइक्रोवेव ओवन इज अ क्लोज लूप फॉर टेम्परेचर, बट आइटम जो बन रही है उसके हिसाब से वो ओपन लूप, राइट. सो व्हाट आर एडवांटेजेस ऑफ अ क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम, इट इज हाईली एक्यूरेट, जो भी एरर है उस हिसाब से वो एक्चुएटर उसको मतलब कंट्रोल एक्शन होके फीडबैक से वो एरर जीरो हो जाएगी, तो इट इज हाईली एक्यूरेट. 25 डिग्री है तो जब तक 25 डिग्री टेम्परेचर नहीं आएगा मेरा कॉम्प्रेसर ऑन ऑफ होता रहेगा और 25 के आसपास टेम्परेचर मेरा पहुंच जाएगा. अगर मेरा सेंसर एक्यूरेट नहीं हुआ तो प्रॉब्लम होगा, बट सेंसर एक्यूरेट है तो ये अच्छे से काम करेगा. नॉन लीनियरिटी भी कुछ है तो नॉन लीनियरिटी के बारे में बाद में डिस्कस करेंगे, नॉन लीनियरिटी क्या होती है. बैंडविड्थ रेंज इज लार्ज, बैंडविड्थ रेंज मतलब अलग अलग फ्रीक्वेंसी के अगर इनपुट हैं तो भी क्लोज लूप सिस्टम अच्छे से आउटपुट देते हैं. बैंडविड्थ इज विद द वाइड रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज. ऑटोमेशन, इससे चीजें हम ऑटोमेटिक बना सकते हैं, एक बार बना के लगा के छोड़ दिया फिर काम खत्म, इसको हमें बार बार कंट्रोल नहीं करना पड़ता, इसको ऐप से इंटरनेट से रिमोटली हम एक्सेस कर सकते हैं. होम ऑटोमेशन सिस्टम भी आजकल आ रही है, उस सब का बेसिक है हमारा ये सब्जेक्ट, द कंट्रोल सिस्टम. सेंसिटिविटी सिस्टम में भी मोर स्मॉल टू मेक सिस्टम मोर स्टेबल, स्टेबिलिटी के बारे में बाद में डिस्कस करेंगे, तो अभी इट इज नॉट रिलेवेंट टू डिस्कस अबाउट इट. बट सेंसिटिविटी का मतलब है कि जब हम किसी भी चीज में चेंज करें थोड़ा बहुत तो आउटपुट में कितना चेंज हो रहा है उसको सेंसिटिविटी बोलते हैं. अगर हाईली सेंसिटिव सिस्टम है तो थोड़ा आउटपुट में इनपुट में चेंज करें तो आउटपुट में बहुत ज्यादा चेंज हो जाता है, ऐसे सिस्टम को हम बोलते हैं वेरी सेंसिटिव सिस्टम, वो अनस्टेबल होने के चांसेस हैं, राइट. तो सेंसिटिविटी कम करके सिस्टम को मोर स्टेबल बनाया जा सकता है. सिस्टम इज लेस अफेक्टेड बाय नॉइज, नॉइज मतलब अनवांटेड सिग्नल जो भी आते हैं वो अपने आप डिस्टर्बेंस के जैसे ही है वो अपने आप रिजेक्ट हो जाते हैं इन अ फीडबैक सिस्टम. डिसएडवांटेज क्या है, ऑब्वियसली इसमें ये सेंसर्स चाहिए, कंट्रोलर कॉम्प्लिकेटेड चाहिए, तो ये कॉस्टली एंड कॉम्प्लेक्स है, दे आर कॉम्प्लिकेटेड एंड कॉस्टली. मेंटेनेंस ज़्यादा चाहिए क्योंकि इसमें सेंसर वगैरह सब है. ऑसिलेटरी रिस्पॉन्स में जाएंगे, ये हम मैथमेटिकली देखेंगे बाद में कैसे हो जाएगा. ओवरऑल गेन इज रिड्यूस ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ फीडबैक, आप सब्ट्रैक्ट करते रहते हो सिग्नल को इनपुट के साथ कंपेयर करके, सो मैथमेटिकली वील सी दैट ओवरऑल गेन ऑफ द सिस्टम इज रिड्यूस. एंड स्टेबिलिटी इज अ मेजर प्रॉब्लम, राइट. अब हम कुछ इंडस्ट्रियल प्रॉब्लम के बारे में देखते हैं, राइट. 14:00 अभी मेरे पास 5 मिनट है, लेट अस सी सम एग्जांपल. क्या देख रहे हो कि टैंक का लेवल कंट्रोल, ठीक है, तो उसके लिए सिचुएशन क्या है,
एक कांस्टेंट स्पीड से पानी अंदर गिर रहा है, तो पानी का इनपुट चेंज मैं नहीं कर सकता। चेंज मुझे क्या करना है, वाल्व बंद करना है। जैसे मैं वाल्व बंद करूंगा लेवल अप होगा, वाल्व खोलूंगा लेवल डाउन होगा, और मेरा ऑब्जेक्टिव है कि पानी का लेवल एक लेवल पे मेंटेन करना। इसको बोलते हैं इंडस्ट्रियल लेवल कंट्रोल प्रॉब्लम। तो यहाँ पे मेरे पास क्या होगा, जो यहाँ पे ये बंदा काम कर रहा है वो है लेवल सेंसर। तो बहुत सारे लेवल सेंसर होते हैं, वो लेवल सेंसर सेंस करेगा, अगर लेवल ज्यादा है मतलब हाई है तो वाल खुल जाएगा आउटपुट का, पानी बाहर जाएगा और पानी का लेवल मतलब इनपुट भी आता रहेगा आउटपुट भी जाता रहेगा। अगर ये दोनों सेम है तो कांस्टेंट लेवल पे पानी मेंटेन हो जाएगा। अगर इनपुट में कोई डिस्टरबेंस आया और फ्लो पानी का बंद हो गया या कम हो गया तो सडनली सेंसर को पता चलेगा, वो आउटपुट को बंद कर देगा। तो लेवल अभी क्या है कि धीरे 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 वो वापस बढ़ना पड़ेगा जब इनपुट चालू हो जाएगा, राइट। तो लाइकवाइज जो ये बंदा देख के कर रहा है, देखना सेंसिंग है और उसका हाथ से वाल ऑन ऑफ करना है, वो कंट्रोलिंग एक्शन है, इसको कंट्रोलर बोलते हैं। बहुत सिंपल ये एग्जांपल से आप कोई भी इंडस्ट्रियल प्रॉब्लम को समझ सकते हो। सेंस हमारे पास 5 सेंसेस हैं और ऐसे इंडस्ट्रियल हमारे पास सेंसर्स होते हैं जो टेम्परेचर, प्रेशर, वोल्टेज, ये सब सेंस, स्पीड सब सेंस कर सकते हैं। हमारे पास कौन से सेंसेस हैं, सेंसर्स हैं, आईज हैं, टच है, ईयर है, टंग है, स्किन है, जिससे हम लोग चीजें सेंस करते हैं, ठीक है। दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ ऑटोमोबाइल ड्राइविंग सिस्टम। ऑटोमोबाइल ड्राइविंग सिस्टम में हमारे पास ये क्या है, इनपुट हमें कहाँ जाना है। सपोज मैं यहाँ से भरूच जाना चाहता हूँ तो आई नो द डायरेक्शन, आई नो द हाईवे, तो दिस इज माई सेट पॉइंट रिक्वायरमेंट। एक्चुअली उस डायरेक्शन में जा रहा हूँ कि नहीं पता नहीं, नहीं जा रहा हूँ तो यहाँ से पता चलता है, ओ भाई मैं तो रॉन्ग डायरेक्शन में जा रहा हूँ। तो यहाँ से फिर मेरा दिमाग, ये मेरा हैंड्स को बोलेगा, ओ घुमा भाई, स्टीयरिंग घुमा, उल्टा जा रहा है, और व्हीकल को मैं घुमाऊंगा तो व्हीकल का हेडिंग चेंज हो जाएगा, ठीक डायरेक्शन में जाने लगूंगा। फिर क्या करूंगा, मैं हैंड को स्टेडी रखूंगा, फिर नीचे स्टीयरिंग को घुमाऊंगा, राइट। इसी तरह से मैं जा रहा हूँ पर बहुत स्लो जा रहा हूँ, तो फिर यहाँ से स्पीड दिखने लगे, भाई 10 की स्पीड पे जा रहा है तू, ऐसा तो भरूच कब पहुंचेगा, एक्चुअल कितनी स्पीड पे जाना है भाई, 70-80 पे चलते हैं यार, तो 70-80 -10 तो बहुत ज्यादा एरर है। तो दिमाग बोलेगा एक्सीलरेटर दबा भाई, ऐसे तो नहीं पहुंच पाएंगे, तो फूट से मैं एक्सीलरेटर ज्यादा दबाऊंगा, व्हीकल ज्यादा स्पीड पे चलेगा, चलने लगा, स्पीड मुझे मिल गई, तो इस तरह से ये पूरी सिस्टम काम करती है। तो यहाँ पे कंट्रोलर का काम हमारा ब्रेन करता है और ये जो काम है एक्चुएटर का, वो काम हमारा मसल्स करते हैं, मतलब हैंड एंड फूट करते हैं। बट इंडस्ट्री में ये जो सिग्नल है और यहाँ पे देने हैं, उसके बीच में इंडस्ट्री में वाल्व्स, सोलेनोइड वाल्व्स, मोटर्स वगैरह होते हैं, जो जिसको बोलते हैं एक्चुएटर्स, राइट। सो एक्चुएटर्स के बारे में हम बाद में बात करेंगे, आज हम यहाँ पे रुक जाएंगे, राइट। सो टुडे वी ट्राइड टू अंडरस्टैंड अबाउट व्हाट इज अ कंट्रोल सिस्टम, व्हाट इज ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम, व्हाट इज क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम, व्हाट इज अ कंट्रोलर, एंड कुछ एग्जाम्पल्स हमने उसके देखे, राइट। इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर के लिए, आज के लिए इतना है, राइट। डू अंडरस्टैंड, आज जो हमने देखा पता चला आपको, प्लीज राइट डाउन इन द चैट सेक्शन, गुड, राइट। सो आई एम गोइंग टू एंड टुडे, अगेन आज की ये वाली पीपीटी मैं उसी वाले क्लासरूम में, जो सर्किट नेटवर्क वाला क्लासरूम है उसी में शेयर करूंगा। मैं अलग अलग दो क्लासरूम नहीं बना रहा हूँ, तो जो जिन लोगों ने क्लासरूम नहीं ज्वाइन किया है, गूगल क्लासरूम ज्वाइन कर लो, सो दैट यू कैन हैव दिस पीपीटी, है ना। तो आज के लिए यहाँ पे रुकते हैं हम, अगेन आई हैव अ वन मोर ट्यूटोरियल एट 3:20, है ना, उस वक्त हम लोग एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे सर्किट से नेटवर्क के, पुराने एग्जाम्पल्स थोड़े बहुत नए जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, राइट। सर्किट एनालिसिस नया कुछ भी उसमें नहीं है, इट्स सिंपली रिवीजन, कम विद पेन पेपर एंड कैलकुलेटर, आई विल गिव यू प्रॉब्लम ऑन द स्क्रीन, यू हैव टू सॉल्व इट एंड देन आई विल गिव यू सॉल्यूशन आल्सो द स्क्रीन, ठीक है। चलो, सो इफ क्लासरूम में अपलोड करी, पीपीटी इज इन गूगल क्लासरूम, classroom.google.com में जा, एमा आप क्लासरूम ज्वाइन कर मारा वालों, एनी अंदर मैं अपलोड कर दी थी पीपीटी, है ना, ना मड़ी हुए तो पची मैंने कह दो, क्लासरूम में नहीं,
આઈ વિલ ગો થ્રુ ઇટ રાઈટ. નહીં હોય તો હું ત્યાં કોઈ બીજો ક્લાસરૂમ જોઈન કર્યો લાગે છે. પણ એની વે મેં બપોરે હમણાં અપલોડ કરી છે, જસ્ટ રિફ્રેશ કરજે, ફરીથી આવી ગઈ છે. ઠીક હે, મિલ ગઈ તો વૃતા લિખો દે દેના. ઠીક હે, એની ક્વેશ્ચન્સ? ડીડ યુ એન્જોય? પતા ચલ રહા હે? ગુડ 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 ગુડ. ચલો, નાવ યુ કેન હેવ અ બ્રેક એન્ડ આઈ ઓલ્સો નીડ અ બ્રેક. પાછું 3:20 મળીશું. બાય. ચલો, આઈ એમ એન્ડિંગ ધ મીટિંગ. બાય એવરીબડી.